Hello children, welcome again to online classes. Myself Jaswinder Kaur. I hope you all are fit and fine. बच्चों, आपको मैंने लास्ट वीडियो में ये वाला पेज एक्सप्लेन किया था, पेज नंबर 14 और पेज नंबर 15 ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। आज मैं आपको आज मैं आपको पेज नंबर 16 और 17 एक्सप्लेन करूँगी। आप देखो इधर क्या लिखा है, लेट्स रीड सिंपल साउंड सेंटेंस। ये कुछ सेंटेंस दे रखे हैं सिंपल साउंड के, इनको कैसे पढ़ना है देखो इधर। ये क्या है, हैन। अब ये क्या लिखा है, MY माए, पैट, PET पैट। अब देखो अपन कौन सा साउंड पढ़ रहे थे, ई, तो ये रेड कलर का है ना, ई साउंड। तो क्या है, MY माए, पैट, PET पैट, HEN हैन, माई पैट हैन। इसका क्या होगा, मेरा पालतू मुर्गी, मेरी पालतू मुर्गी। अब ये सेकंड क्या है, हैन, HEN हैन, ON ऑन, डेन, DEN डेन, हैन। देखो ये रेड रेड जो है ये अपन ई साउंड पढ़ रहे हैं। हैन, HEN हैन, ऑन यानी ऊपर। तो हैन किसके ऊपर बैठी है, डैन के ऊपर, है ना, गुफा के ऊपर बैठी है। हैन ऑन अ डैन, हैन एक गुफा के ऊपर बैठी है। तो ए का मतलब होता है एक, एक के लिए हम ए यूज़ करते हैं, हैन ऑन अ डैन, एक गुफा के ऊपर बैठी है। इट इज़ अ बेल, ये क्या है, घंटी, है ना। ये देखो रेड रेड ई है। अब इधर नीचे है बैन, BEN बैन, HAS हैज़, अ टेड, TED। वैन के पास क्या है, एक टेड, है ना, टेड। अ रेड, RED रेड, PEN पेन, ये क्या है, एक लाल पेन है। रेड, रेड को हिंदी में क्या बोलेंगे, कौन सा कलर बोलेंगे, लाल। पेन। मैन, MEN मैन, इन अ जेट, JET जेट। जो मैन है वो किसके अंदर बैठा है, जेट के अंदर। इन यानी अंदर, अंदर बैठा हुआ है। HEN हैन, लेज, LAYS लेज, EGG एग, मुर्गी क्या देती है, अंडे, है ना। फेड, FED फेड, हैज़, HAS हैज़, अ पेट, PET पेट। फेड के पास क्या है, एक पेट, क्या है, डॉग, पालतू, मतलब उसने उसको पालतू जो होता है ना उसको क्या बोलते हैं, जैसे हम घर में जिनको पालते हैं, जैसे डॉग है, मुर्गी है ना, तो उनको हम क्या बोलते हैं, पेट। तो ये पेट के पास क्या है, एक, फैट के पास क्या है, एक पेट। कीज, KEY की, ऑन, ON ऑन, अ बेड, BED बेड। की कहाँ रखी हुई है, बेड के ऊपर। देखो ये बेड है, उसके ऊपर कहाँ पड़ी है, ऊपर पड़ी है ना की, तो क्या आएगा, ऑन। अब बच्चों देखो पेज नंबर 17 है आपका, इसमें दे रखा है आपके, कलर द ई साउंड वर्ड्स विथ रेड। अब क्या करना है, कलर करना है, कौन सा कलर करना है, रेड। किसके ऊपर करना है, ई, जिसके बीच में जैसे ये ई आ गया है ना, BET बैट, ये BEN बैन, MAN मैन, BUN बर्न, BIB विप, PIG पिक, BOB बॉब, JET जेट। तो इसमें क्या करना है आपको, ये ई है, ई साउंड पढ़ रहे हैं हम। अब जैसे BET, ये देखो बीच में ई जिसके आ रहा है ना, उसमें आपको रेड कलर करना है। अब जैसे ये और ये, है ना बच्चों। तो ये देखो ये तीन के ऊपर पहले आप अंडरलाइन कर लेना कि हाँ किस पे ई आ रहा है, देखना है पहले आपको। ये देखो इधर आ रहा है, इसमें आ रहा है और जेट में आ रहा है, तो इसमें आपको क्या करना है, रेड कलर करना है। और कलर कौन सा यूज़ करोगे आप, क्रेयॉन। अब बच्चों देखो जो ई है उसके ऊपर मैंने अंडरलाइन कर दी है, पहले आपको भी अंडरलाइन करनी है फिर कलर करना, नहीं तो आप क्या करोगे, सभी पे रेड कलर कर दोगे। तो सब पे रेड कलर नहीं करना है, जो ई साउंड पढ़ रहे हो आप तो उन्हीं पे आपको रेड कलर करना है। तो पहले आप कलर करने से पहले क्या करा करो बच्चों, पहले अंडरलाइन कर लो पूरे बॉक्स के ऊपर ताकि आपका कलर बाहर ना निकले। ये ऐसे, ये देखो
ऐसे अंडरलाइन करो आप पहले पूरे इसमें, जो ई साउंड वाला आप करोगे ना उस पर देखो। अब इसको क्या है, कलर को भी शार्प करना आप, मैंने शार्प नहीं किया है इसलिए थोड़ा सा मेरा बाहर जा रहा है, तो इसको भी आप पहले ये देखो ऐसे अंडरलाइन करने के बाद में फिर आपको ऐसे कलर करना है रेड, और पहले अंडरलाइन करना ताकि आपका कलर बाहर ना निकले। ये देखो ये ऐसे आपको कलर करना है रेड। ये देखो अब क्या है, इसके ऊपर भी करना है तो पहले अंडरलाइन कर लेना। ये जो ब्लैक लाइन हो रही है ना उसके ऊपर आप पहले ऐसे रेड जो आपका क्रेयॉन कलर है इससे है ना ऐसे लाइन करना आप, आपका जो कलर है वो बाहर ना निकले। ये देखो ऐसे, ये ऐसे कलर कर लिया है ना, ये लाइन कर लिया आपने, और फिर पूरे पे आपको रेड कलर करना है ऐसे। ये देखो ये ऐसे कलर करना है आपको। ये देखो पूरे में कलर करोगे। अब ये है, ये इसको भी ऐसे ही करोगे आप। ये ऐसे लाइनिंग करना पहले, फिर उसके बाद में आप पूरे पे कलर करोगे ना तो आपका कलर बाहर नहीं निकलेगा। ये देखो, और बिल्कुल नीट एंड क्लीन करना, बुक गंदी नहीं होनी चाहिए आपकी। ये देखो ये ऐसे कलर करना है आपको जो ई साउंड है उनके ऊपर। अब उसके नीचे क्या लिखा है देखो, उसके नीचे लिखा है कंप्लीट द क्रॉस वर्ड। क्रॉस वर्ड, ये देखो ये क्रॉस वर्ड, ठीक है। अब ये क्या है, की, तो ये देखो स्मॉल ई लिखा हुआ है और इधर भी ई है, तो की लिखोगे आप तो पहले के ई वाई की। अब ये क्या है, जेट है, तो ई लिखा हुआ है, आपको क्या लिखना है, जे और टी, जेट। ऐसे आपको आपकी बुक ये जो पेज नंबर 17 है ऐसे कलर भी करना है और ये लिखना भी है आपको। अब नीचे क्या है, लेग, तो लेग का क्या लिखोगे, पहले एल ई लिखा हुआ है, ये जी, लेग। अब ये क्या है, बेड, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, बी ई लिखा हुआ है और डी। तो बच्चों आप बहुत कंफ्यूज होते हो बी और डी में, तो ये देखो ये वाला है बी और ये वाला है डी। तो ये आपको ये वाला पेज 70 नंबर आपको आपकी बुक के अंदर फिल करना है, और जो पेज नंबर 16 मैंने पढ़ के बताया है आपको भी ऐसे ही पढ़ना है, पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है आपको और ये पेज फिल करना है। ओके, टेक केयर, थैंक यू बच्चों।